मेरे प्यारे व्यूअर, नमस्कार। मैं आज हेम्योपैथी के कुछ टिप्स सर्दी जुकाम खांसी एवं कोरोना के बारे में बताने जा रहा हूँ। कोरोना काल में मैं यूट्यूब पर आर्सेनिक एल्बम का टिप्स देखा था, लेकिन हमें उसमें एक सस्पिशन था और उसमें एक ऐड करने की ज़रूरत है, जिसमें हिपर सल्फर है। आर्सेनिक एल्बम 200 पावर में और हिपर सल्फर 200 पावर में 5-5 बूंद दोनों मिला करके एक कम्बिनेशन बना लें और 5-5 बूंद दिन भर में 3 बार या 4 बार लें तो बहुत लाभप्रद होता है और बहुत फायदा उसमें देखने को मिला है। इसका टिप्स है, आप लोग इसको नोट कर सकते हैं और हेम्योपैथिक कोई भी मेडिकल से जाकर आप ले करके इसका उपयोग कर सकते हैं। आजकल जो मौसम चेंज हो रहा है उसके कारण सर्दी जुकाम खांसी बहुत पेशेंट को हमारे पास आ रहे हैं दिखाने के लिए, और मैं उन्हें सहज सरल दवाई आर्सेनिक एल्बम और हिपर मिलाकर के दोनों और उसमें जेल्समीनियम प्लस कर देता हूँ, जिसमें बुखार हल्का फुल्का रहता है तो बिल्कुल ठीक हो रहे हैं। और इस नुस्खे को आजमा करके उपयोग कर करके आप भी लाभ उठाएं। यही मैं टिप्स दे रहा हूँ, इसमें वीडियो में लोड करके दे रहा हूँ। साधारण लोग पूछते हैं कि हेम्योपैथिक में कितनी दवाई कितनी लिया जाए। मैं खुराक के बारे में एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि आप लोग पावर 200 पावर में कोई भी दवाई खरीदें, 200 पावर में, और 5-5 बूंद 3 बार, या रोगी की तीव्रता अधिक हो तो 2-2 घंटे पर 5-5 बूंद ले सकते हैं और इसका फायदा उठाया जा सकता है। इसका आजकल जो पछुआ हवा चल रही है उसके कारण बड़े बुजुर्गों और बच्चों में खांसी की बहुत शिकायत मिल रही है। इसमें आप लोगों को मैं सलाह देता हूँ कि हिपर सल्फर ठंड लगने से, पछुआ ठंड हवा लगने से उत्पन्न बीमारी में आपको हिपर सल्फर ही काम आता है, और इसका उपयोग मैं करके बहुत से पेशेंट हमारे पास आ रहे हैं। मैं उनको यही सलाह देता हूँ, यही ट्रीटमेंट देता हूँ और बहुत अच्छी रिजल्ट इसकी है, बहुत फ़ायदा हो रहा है। हमें आप लोगों से अनुरोध है कि इसका उपयोग करें और फ़ायदा उठाएं। पानी में आजकल जो मौसम थोड़ा सा पानी बूंदा बूंदी होता है उसके कारण, या बच्चों घर में या लेडीज जो होती है गृहिणी घर में होती है, वो पानी में पैर भीगने से जो बीमारी सर्दी जुकाम बुखार हो रहा है उसके आप लोग रस्टक्स 200 पावर का यूज कर सकते हैं। कोई भी दवाई हेम्योपैथिक में ओरिजिनल होनी चाहिए। सील पैक हेम्योपैथिक दवाई दुकान से लें, अपने सामने में सील पैक तोड़ करके जो दुकानदार हों उनको बोलिए कि हमें इस फाइल में, ऐसे फाइल में मिला कर दे, कम्बिनेशन के हिसाब से जो आप लोगों को मैं वीडियो पर लोड किया हूँ। बराबर मात्रा में कोई भी दवाई, 2 दवाई 3 दवाई है तो तीनों दवाई बराबर मात्रा में एक शीशी बना ले कम्बिनेशन, और 5-5 बूंद ले। ऐसे 30 ml का शीशी भी आप लोग अच्छे जो परिवार से बिलोंग करते हैं वो ले सकते हैं, और इस दवाई को ऐसे फाइल में बराबर मात्रा में डाल करके एक दवाई बना लें और उसे 5-5 बूंद खाते रहें और अपना फायदा उठाते रहें। थैंक यू सर।